वेलकम फ्रेंड्स, वेलकम टू योर ओन चैनल माय ब्यूटीफुल भारत। आपके अपने चैनल माय ब्यूटीफुल भारत में दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आपके भी हड्डियों से आती है कट कट की आवाज, तो आपको भी ध्यान देने की बहुत जरूरत है और तुरंत आपको शुरू करना होगा इन आसान से उपायों को जो हम आज आपके लिए लेकर आए हैं। इफ यू हैव गॉट द प्रॉब्लम ऑफ क्रैकलिंग साउंड्स इन योर जॉइंट्स, then you do need to follow these steps और डेफिनेटली ये आपको आने वाली तकलीफ से बहुत राहत देगी दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं वो जबरदस्त उपाय कौन सा है। और हमेशा की तरह प्लीज डू वॉच द वीडियो टिल द एंड। पूरे वीडियो को जरूर देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए और आप ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इसे शेयर भी करें ताकि वो भी इसका उपयोग, उसका फायदा उठा पाए। हाँ दोस्तों, अगर किसी बच्चे या फिर किशोर जो व्यक्ति हैं, जैसे कि जवान व्यक्ति है, उनके शरीर में अगर अचानक से उनके जोड़ों से कट-कट की आवाज आने लगे तो इतना घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों। ये हो सकता है कि उनके शरीर में कैल्शियम की कमी की वजह से हो या फिर हो सकता है उनके शरीर में वायु की अधिकता हो। जिस चीज की वजह से उनके घुटनों से या उनके जोड़ों से कट-कट की आवाज आ रही है, तो उससे भी निजात पाने के लिए एक बहुत सरल सा उपाय है जो आज हम लेकर आए हैं। अगर वो उसको करेंगे तो डेफिनेटली उससे निजात मिलेगी और हो सकता है आगे आने वाली कुछ गंभीर तकलीफ से उनको ये उपाय डेफिनेटली बचा सकेगा। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं वो सरल सा उपाय क्या है। बड़े बुजुर्गों में दोस्तों ये तकलीफ आर्थराइटिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस की हो सकती है, तो हमें उसके तरफ जरूर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि अगर ये तकलीफ उनके शरीर में बढ़ती जा रही है तो फिर ये हो सकता है कि आगे चलकर उनको चलने में भी तकलीफ दे और उसके वजह से फिर उनका चलना फिरना भी दूभर हो जाएगा दोस्तों। तो इसी सिलसिले में आज हम आपके लिए अपने किचन में मौजूद कुछ सिंपल सी औषधियां हैं जिनका प्रयोग करके आप डेफिनेटली इस तकलीफ से पूरी तरह से निजात पाएंगे दोस्तों। तो चलिए जो दोस्तों जानते हैं वो जबरदस्त उपाय कौन से। तो हाँ दोस्तों, आपको उपयोग में लाना है मेथी दाना यानी कि फेनुग्रीक सीड्स का, क्योंकि फेनुग्रीक सीड्स ये जो औषधि है उसमें वो विटामिन, फॉलिक एसिड, विटामिन B6, विटामिन A, विटामिन C, विटामिन K, कॉपर, पोटेशियम, कैल्शियम, आयरन, मैंगनीज, मैग्नीशियम, ये सब का इसमें प्रचुर मात्रा में ये इसमें पाया जाता है। तो आप अगर इसका प्रयोग करेंगे तो डेफिनेटली ये जो जोड़ों से कट आने की जो तकलीफ है वो चली जाएगी। तो आपको करना क्या है दोस्तों कि रात को सोने से पहले इसका 1 चम्मच गुनगुने पानी में या साधारण पानी में, 1 गिलास पानी में आप इसको मिलाकर रख दें और फिर सुबह उठकर जब सुबह आप उठते हैं तो सबसे पहले आप ये जो दाना है वो चबा कर अच्छे से खा जाएं। हाँ, कड़वा जरूर लगेगा दोस्तों, तो आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा इसके साथ पानी जो है, वो जो पानी रात भर आपने जिसमें भिगो कर रखा था वो पानी इसको पी लीजिए। तो ये कड़वापन तो आप थोड़ा सह लीजिए तो आपका जो तकलीफ है वो डेफिनेटली खत्म हो जाएगी। और इसके साथ ही साथ दोस्तों एक और उपाय है जो कि हम पहले बहुत नॉर्मली सब लोग यूज करते थे और उसका कोई स्पेसिफिकली कोई ध्यान नहीं देता था, पर आजकल मॉडर्न जो लाइफस्टाइल है उसके वजह से लोग उसको भूल सा गए हैं। तो मैं आपका उसकी तरफ ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। हाँ दोस्तों, आपको यूज करना है गुड़ और चना, जैगरी और चिकपीस का
गुड़ और चना जिसको कि नॉर्मली आप चिक्की आती है गुड़ और चने की, वो भी खा सकते हैं। और जिनको भी ऐसे घुटनों में या फिर जोड़ों में कट आवाज आने की जो तकलीफ है उससे राहत पानी है, तो उनको अपने नियमित दिनचर्या में कोशिश जरूर करनी चाहिए कि आप गुड़ और चने का प्रयोग करें। और इसके साथ आप क्या कर सकते हैं कि अगर आपको ये तकलीफ हो रही है तो रातों को ये गुड़ और चना खा लें और उसके पीछे थोड़ा हल्का गुनगुना दूध पीकर सो जाएं दोस्तों। ये आपको इस तकलीफ से राहत पाने में बहुत मदद करेगा। हमें आशा है दोस्तों आपको आज का ये सरल सा एक उपाय जरूर अच्छा लगा होगा। और पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज हमारे इस वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें। हमें कमेंट करके बताएं कि आपको और किस तकलीफ के लिए उपाय आप जानना चाहते हैं, तो हम जरूर उसे आपके लिए लेकर आएंगे। और आपको ये वीडियो कैसा लगा वो भी हमें कमेंट करके बताएं। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इसे शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।